क्लास भी आती है, चलती है नहीं है 100 से भी। हाँ माशाल्लाह। माशाल्लाह जी माशाल्लाह, जबरदस्त, बड़ा अच्छा शौक है यार, कमाल है। जी दोस्तों वेलकम जी, सब दोस्तों नूं चाहण वालियां नूं सलाम अलैकुम जी। मुल्तान दे विच एंट्री तो बाद दूसरा विजिट जिहड़ा ओह आगाज़ कीता, दोस्तों ने पहले अपडेट कीता सी थोड़ा जिहा कि अज बुखारी बरादरां नाल मियां रज़ी पार्टी के हवाले नाल ये बड़ी मेजर छत है जिहड़ा मैं तुहानूं शौक करवावांगा। तो टोटल ब्रेड लाइन तकरीबन मियां साहब वाली है जी, लेकिन इहदे विच इक ते इक चैंपियन छत है, दूसरा यह है कि ये छत नूं ये एजाज भी हासिल है मियाँ साहब के शिकायतों में ने कि इन्होंने जी ब्रेड लाइन जी मैनू अज शौक करवाएंगे तीन चार जोड़ियां दा उहदे विच उह तुहानूं असली हालत नज़र आएंगे, यानी कि जिहड़े तुसीं बहुत पहले देखे होणगे असल जिहड़े शौकीन जिहड़े दोस्त होणगे उन्हां नूं पता लग जाएगा कि पुराने कबूतर ने या नए कबूतर ने। इन्हां कुछ चीने भी बड़े खूबसूरत ने, लेकिन मैं अज लेकिन चलो डिबेट नहीं करते हाले, ये बैठते ना काश भाई को तो फिर वो नाल जिक्र करते उन्होंने। जी बहू जी वेलकम जी, बहू जी क्या हाल है जी, जी फैसलाबाद तो जी बहू अमजद साहब जी। दोस्तों आगाज करांगे असी, मैं दोस्तों नाल लैना अद भी आने जी। जी क्या बात है जी माशाल्लाह जी, ए ला जी दोस्तों देखो जी स्ट्रक्चर कैसा है, एक भी वर्ड है तुहानू इस टाइम ऐसा नजर नहीं आ रहा कि जिहड़े स्ट्रक्चर को फर्क होवे। शोल्डर देखो इन्हां दी बंतर देखो, इन्हां दी खट देखो कि लाजवाब, देखो आखिर तक ए लो जी। कश भाई अत भाई दोनों मेरे नाल ने, तो मैं फिर आगाज करांगा, पहला को थोड़ी जी गुफ्तगू करते हैं। चैंपियन छत चैंपियन कबूतर का तुम शौक भी करवाओगे, मुल्तान सुल्तान के हवाले नाल भी ऐसे दिन इन्होंने विन किया और कंटिन्यू इन्हों की परफॉर्मेंस जी है वह बहुत ही लाजवाब रही है जी माशाल्लाह, बर्ड भी माशाल्लाह क्या बात है। आप तो भाई एक मिनट पढ़ना था, मैंने एक फोटो खींच लिया। अच्छा बैठो
ਕਾਸ਼ ਭਾਈ ਵੈਸੇ ਨਾ ਇਹ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਸ਼ਹਿਰ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਹੀ ਹੈ ਜੀ। ਇਹ ਵੀ ਅਜੀਬ ਹੀ ਮਾਹੌਲ ਹੁੰਦਾ ਸਾਰਾ ਜੀ। ਟੁਕੜੀ ਵਾਲਾ ਅਸਲਾਮ ਵਾਲੇਕੁਮ ਜੀ। ਅੱਲਾ ਕਾ ਸ਼ੁਕਰ ਹੈ ਜੀ। ਕਾਸ਼ ਭਾਈ ਆਪ ਸੁਣਾਏ? ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ। ਕਾਸ਼ ਭਾਈ ਇੱਕ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ, ਬੜਾ ਕੀਮਤੀ ਟਾਈਮ ਦਿੱਤਾ ਤੁਸੀਂ। ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਹੁੰਦੀ ਸੀ ਜਦੋਂ ਵੀ ਆਈਦਾ ਸੀ ਲੇਕਿਨ ਮੁਲਾਕਾਤ ਨਹੀਂ ਸੀ ਹੋ ਸਕਦੀ ਕਿਸੇ ਨਾ ਕਿਸੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ, ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਉਹ ਕਦੀ ਨਾਈਟ ਹੋ ਜਾਣਾ, ਕਦੀ ਟਾਈਮ ਨਾ ਮਿਲਣਾ, ਕਦੀ ਤੁਸੀਂ ਮਸਰੂਫ ਹੋਣੇ। ਵੈਸੇ ਰਾਬਤਾ ਵੀ ਕੰਮ ਹੁੰਦਾ ਸੀ, ਰਾਬਤਾ ਵੀ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਸੀਗਾ। ਇਸ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਅਸੀਂ ਨਾ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਆਪਾਂ ਬੈਠ ਕੇ ਵੀ ਕੁਝ ਗੁਫਤਗੂ ਕਰਦੇ ਪਏ ਸੀ, ਕੁਝ ਸੀਜ਼ਨਲ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ, ਕੋਈ ਮੀਆਂ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ ਜੀ। ਜਿਹੜੇ ਬਰਡ ਮੀਆਂ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਮੈਂ ਦੇਖ ਰਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿੱਤੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਉਸਾਦੀ ਸ਼ਕੀਰ ਜੀ ਤੋਂ ਬਾਅਦ, ਉਹ ਲੁੱਕ ਲਾਇਕ ਉਹ ਕਬੂਤਰ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਅਸਲ ਦੇ ਬਿਲਕੁਲ ਕਰੀਬ ਤਰੀਨ ਨੇ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਹੈ। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ, ਮਤਲਬ ਮੈਂ ਛੱਤਾਂ 'ਤੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਦੇ ਜਾਂਦਾ ਲੇਕਿਨ ਮੀਆਂ ਬਰਾਦਰਾਂ ਮੀਆਂ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਘਰ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਕਬੂਤਰ ਨਾ ਉਹ ਮੁਖਤਲਿਫ ਰੰਗਾਂ ਰੂਪਾਂ 'ਚ ਹੁਣ ਮੈਂ ਲੋਕਾਂ ਕੋਲ ਦੇਖਦਾ, ਲੇਕਿਨ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਮੈਂ ਕਸਰਤ ਨਾਲ ਦੇਖਦਾ ਪਿਆ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਾਡੀ ਸਟਰਕਚਰ, ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਸ਼ੇਵਾਂ ਕੈਸੀਆਂ ਨੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ, ਉਹ ਸਟਰਕਚਰ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਖਲੋਣ ਦਾ ਅੰਦਾਜ਼ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ, ਉਹ ਦੇਖੋ ਨਾ ਕਿੰਨੇ ਬਰਡ ਖਲੋਤੇ ਬਾਅਦ ਦਿਖਾਏ ਨੇ, ਉਹ ਸਭ ਇੱਕੋ ਹੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ, ਇੱਕੋ ਸਾਈਜ਼ ਦੇ ਸਾਰੇ ਬਰਡ ਨੇ। ਇਹ ਕਿਹੜਾ ਜਨੂੰਨ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਸ ਮਾਮਲੇ 'ਚ ਖਿੱਚ ਕੇ ਲਿਆਇਆ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਮੁਸਲਸਲ ਚੈਂਪੀਅਨ ਵੀ ਬਣਦੇ ਪਏ ਹੋ, ਇਸ ਸੀਜ਼ਨ ਵੀ ਚੈਂਪੀਅਨ ਤੁਸੀਂ ਰਹੇ ਹੋ, ਪਿਛਲੇ ਮੁਸਲਸਲ 212 ਤੋਂ 2012 ਤੋਂ ਜਾਂ 14-13 ਤੋਂ ਮੁਸਲਸਲ ਜਿਹੜੇ ਤੁਸੀਂ ਪਾਬੰਦ ਕਬੂਤਰਾਂ ਦੇ ਵੀ, ਸੱਤਾਂ ਵਾਲੇ ਦੇ ਵੀ, ਓਪਨ ਕਬੂਤਰ 11 ਵਾਲੇ ਦੇ ਵੀ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਤੁਹਾਡਾ ਜੇ ਥਰੂ ਆਊਟ ਰਿਜ਼ਲਟ ਦੇਖਿਆ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਲਾਜਵਾਬ ਰਿਹਾ ਜੀ। ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਕੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਹੈ ਜੀ। ਯਕੀਨਨ ਜੀ, ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਹੈ ਜੀ, ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਹੈ। ਉਸਤਾਦ ਕੀ ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਰਹੀ, ਕਬੂਤਰ ਜੋ ਦੀ ਅੱਛੇ ਦੀ ਹੈ, ਫਿਰ ਬਾਕੀ ਆਪਨੇ ਜੋ ਜਨੂਨ ਕੀ ਬਾਤ ਕੀ, ਬਗੈਰ ਜਨੂਨ ਕੇ ਤਾਂ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਨਾ। ਐਸੀ ਹੈ, ਐਸੀ ਹੈ, ਤੋ ਫਿਰ ਜਨੂਨ ਹੀ ਹੈ ਤੋ ਉਸਮੇ ਲਗੇ ਹੋਏ। ਅੱਛਾ, ਅਭੀ ਵੀ ਬਸ। ਅੱਛਾ ਕਾਸ਼ ਭਾਈ, ਮੈਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਟਾਈਮ ਆਪਾਂ ਨਹੀਂ ਵੇਸਟ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਆਪਣਾ, ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ ਜੀ। ਮੇਰੇ ਦੋਸਤ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਨਾ ਉਹ ਵੀ ਇੰਜੋਏ ਕਰਨ, ਚਲੋ ਸਾਡਾ ਕੋਈ 20 ਸਾਡਾ ਦੋਸਤ ਇਸ ਟਾਈਮ ਸਾਨੂੰ ਵਾਚਿੰਗ ਵਿਵਰ 'ਚ ਆਏ ਨੇ ਸਾਡੇ, ਇੱਕ ਘੰਟੇ ਨੂੰ ਚੱਲਦਾ ਰਹੇਗਾ ਸਿਲਸਿਲਾ, ਸਾਡਾ ਜੁੜਿਆ ਰਹੇਗਾ। ਸਭ ਦੋਸਤਾਂ ਨੂੰ ਸਲਾਮ ਆ ਜੀ, ਅਸੀਂ ਗੁਫਤਗੂ ਘੱਟ ਕਰਾਂਗੇ ਲੇਕਿਨ ਮੇਰਾ ਸ਼ਹਿਦਾਦਾ ਸਹੀ ਫੈਸਲਾਬਾਦ ਤੋਂ ਆਇਆ ਜੀ, ਵੀ ਚੈਂਪੀਅਨ ਜੀ ਇਸ ਟਾਈਮ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਝੰਗ ਰੋਡ ਦੇ ਫੈਸਲਾਬਾਦ ਯੂਨੀਅਨ ਦੇ ਇਸ ਟਾਈਮ ਚੈਂਪੀਅਨ ਜੀ। ਅਸੀਂ ਆਪਣਾ ਨਾ ਦੋਸਤਾਂ ਨੂੰ ਅੱਛਾ ਸ਼ੌਕ ਕਰਵਾਈਏ ਤਾਂ ਕਿ ਦੋਸਤਾਂ ਨੂੰ ਸਿੱਖਣ ਦਾ ਮੌਕਾ ਮਿਲੇ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਜੀ ਪੰਜਾਬੀ ਚ ਕੋਈ ਗਲਤੀ ਹੋ ਜੇ ਤੇ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਤੁਸੀਂ ਉਰਦੂ ਬੋਲ ਸਕਦੇ ਹੋ ਲੇਕਿਨ ਜੀ ਮੈਂ ਦੁਖਾਂ ਤੁਸੀਂ ਬਸ ਐਡੀ ਸਲਾਰਾ ਕਬੂਤਰ ਹੈ ਮੀਆਂ ਜੀ, ਮੀਆਂ ਸਾਹਿਬ ਵਾਲੇ ਸਲਾਰ ਦਾ ਸ਼ੌਕ ਹੋ ਰਿਹਾ ਜੀ। ਅੱਛਾ ਵੈਸੇ ਆਪਣਾ ਕਾਸ਼ ਭਾਈ, ਅਜੀਬ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਅੱਜ ਮੈਂ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਕਬੂਤਰ ਦੇਖਣੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ 'ਚ ਲਾਲਗੀ ਬਹੁਤ ਕੰਮ ਹੈ। ਅੱਛਾ ਚਲੋ, ਹਾਂ ਮੈਂ ਦੱਸਾਂ ਨਾ, ਸਵਾਏ ਇੱਕ ਕਬੂਤਰ ਦੇਖਣ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਜਿਹੜਾ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਕਹਿੰਦੇ ਉਹਨੇ ਕਿ ਲਾਲ ਅੱਖਾਂ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਕਬੂਤਰ ਉੱਡਦਾ ਨਹੀਂ, ਅਤੇ ਇਹ ਕਿਉਂ ਉੱਡਦੇ ਪਏ ਨੇ ਜੀ? ਕਿਉਂ ਜੀ? ਲਾਲ ਜੋ ਆਂਖ ਹੈ ਉਨਕੋ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਕੰਟਰੋਲ ਕੀਆ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੰਟਰੋਲ ਕੀਆ ਹੋਇਆ। ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ, ਬੜੀ ਬੜੀ ਖੂਬਸੂਰਤ ਬਾਤ ਕੀ ਹੈ ਜੀ। ਜੇ ਕੁਝ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਮਤਲਬ ਕੋਈ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਵੀ ਨਾਲ ਨਾਲ ਜਾਰੀ ਰਹੇ। ਇਹ ਇਨਸਾਨ ਕਬੂਤਰ ਹੈ ਜੀ, ਇਨਸਾਨ ਟੈਡੀ ਹੈ, ਤਾਂ ਸਲਾਰੇ ਨਾ ਜੀ, ਪਿੱਛੇ ਟੈਡੀ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਇਨ ਤੋਂ ਇਨਸਾਨ ਬੋਲਦੇ ਨਾਮ ਰੱਖਾ ਗਿਆ। ਹਾਂਜੀ, ਇਨਸਾਨ ਟੈਡੀ, ਇਹ ਕੁੰਦਾ ਦੇਖੇ ਇਸ ਕਾ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਠੀਕ ਹੈ, ਤਾਂ ਇਹ ਤੁਮ ਦੇਖੇ ਜੀ? ਠੀਕ, ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ। ਤਾਂ ਉਸਕੇ ਇਲਾਵਾ ਇਹ ਇਸ ਕਾ ਪੂਰਾ ਰੰਗ ਰੂਪ ਹੈ ਜੀ? ਠੀਕ ਹੈ, ਇਸਕੇ ਆਗੇ ਬੱਚੇ ਮੈਂ ਜੋੜੋਂ ਮੈਂ ਵੀ ਰੋਕਤਾ ਹੂੰ, ਉੜਾ ਵੀ ਲੇਤਾ ਹੂੰ ਜੀ। ਠੀਕ, ਇਸਕੇ ਮਾਦਾ ਕਾ ਆਪਕੋ ਸ਼ੋਕ ਕਰਾਤੇ ਹੈਂ। अच्छा, ये ना अपना काश भाई, ये थ्रू आउट इनकी परफॉर्मेंस कैसी रही आपके पास? ए, हर टूर्नामेंट्स में उड़ाते तो आप यही है ना थारे? हाँ, तो कैसे उड़ रहे हैं ये? बहुत ही शानदार, अल्हम्दुलिल्लाह। असल भी उड़ाए हैं और असल भी वैसे ही काम कर रहे हैं या के मेलों में? बहुत अच्छे। ठीक ठीक, अच्छा जी, मादा इसके साथ डाली हुई है जी। अगर आप नाराज ना हो तो एक बात करूँ जी? जी, ये मादा मुझे कबूतर से ज़्यादा अच्छी लगती है। चलें, आपकी मेहरबानी है। आपकी क्या राय है जी? मैं तो बात ये करूँगा जी, उस कबूतर से ऐसे फीके बन जाएंगे, इस फीके से वैसे गहरे नहीं बनेंगे। बुनियाद फिर वही। मैं तो कुंदे पे बात कर रहा हूँ। अच्छा, अच्छा, मैं ओवरऑल जो है ना जी, जी ठीक हो गया, ठीक हो गया जी। देखो जी, ਇਹਨਾਂ ਯਕੀਨਨ ਇਹ ਚੈਂਪੀਅਨ ਕਬੂਤਰਾਂ 'ਚ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਸ਼ੁਮਾਰ ਹੁੰਦਾ ਹੋਏਗਾ, ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ, ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸ ਸਕਦੇ ਹੋ?
लेकिन एरा कुंदा दसदा है एरे पर दसदे पए ने कि लंबी परवाजा देते हैं। माशाल्लाह 15-16 साल से यही कबूतर मेरे पास उड़ रहे हैं जी। इसके पंजों का भी अगर आपको शौक जी जी बिल्कुल ये तो बिल्कुल होना चाहिए। और दोस्त बारीक और खुश को पसंद करते हैं और अच्छा भी कहते हैं कि अच्छे होने चाहिए जी। जी दोस्तों फुल व्यू जी देखो जी, जिदा कहते ना दोस्त कि कबूतरों की छाती चौड़ी होनी चाहिए है, देख लो चौड़ी है जी। मैं उपरों सारा अशबद नीचे करना था से देखो जी, उपरों अगों चौड़ा तो पिछु बिल्कुल एक पर जितना बोतल जो कहने ना बोतल वर्गा होना चाहिए। देख लो अगले बनो तो पिछले बनो टोटल सारा हो गया टोटल सारा, क्या बात है। अच्छा अपना आकाश भाई इन्होंने मैं अगे फट के भी शौक किया है, बड़े लाइट वेट है। हाँ जी काश भाई तुम ना थोड़ी कुर्सी इधर करो, पिछले बने खुडे भी इन्हें दरान देते घुमाओ जाओ उसे आ जाओ। हाँ जी उसे आ जाओ पिछले उत्ते आ जाओ, मैं इधर नहीं आना। हाँ जी नाल पिछले दरान रहना शौक भी ना लो जी। ये हूँ असं कि शौक करते मैं कबूतर तक सलारा कबूतर है जी ये। अच्छा जी ये तुहानू लगता मियाँ साहब वाले सलारे ज़्यादा पसंद है क्योंकि सलार तुम इतों किया है। मैं जी कबूतर जेड़ा भी है सारे रखे ही मियाँ साहब वाले ने। नहीं वो तो मैं देखा ना टोटल ते को है ही उन्हें जी। ये जो कबूतर असं देखते पे ये देखते पे वे जोड़िया वाले तो इन्होंने जोड़े पट्ठे पट्ठिया जिन्होंने बिल्कुल वह भी शौक ना अभी करा। हाँ जी माशा। अच्छा कश भाई वाइब्रेशन के हवाले भी बहुत सारी गुफ्तगू होती है तो इतने भी कोई गुफ्तगू है। इसमें हर इंसान के ना एक अपना पॉइंट ऑफ व्यू है जी। तो कह रहे हो नहीं जाहिर है एक अच्छे कबूतर की निशानी है ठीक है, लेकिन बात यह है मैं हमेशा एक बात कहता हूँ जी, मैं ये कहता हूँ अच्छों में से बुरे और बुरों में से अच्छे होते हैं। बिल्कुल सही गल ठीक है जी। जैसे एक ही माँ बाप के दो तीन बच्चे हैं तो तीनों की क्वालिटियां अलग होंगी। अलग होंगी तो अच्छा अब लेकिन ना परसेंटेज आती है परसेंटेज जी ठीक है। अब 100% किताबी नुकता नजर से हम देखें कि एक कबूतर पूरा है जी, लेकिन यकीन करें वो भी होगा कि परफॉर्म नहीं करता। ये बात बिल्कुल ठीक कह रहे हैं ना बिल्कुल ठीक। तो आपने ऐसे कबूतर भी देखे होंगे जो आपको कबूतरबाजी के जो पॉइंट्स हैं उसमें वो नहीं होंगे नहीं है। लेकिन वो परफॉर्म करते हैं। मैं अभी देख के आया हूँ जी। तो इसी तरह अब ये वाइब्रेशन होना ठीक है इट्स अ गुड साइन, लेकिन मैं आपको ऐसे भी कबूतर लाजमी होंगे जो वाइब्रेट हो लेकिन आगे ना उड़ते हैं ना उड़ाते हैं, लेकिन परसेंटेज आती है ये अच्छे पॉइंट्स में गिना जाएगा। यानी कि उसकी ब्यूटी में उसके पॉइंट्स में ये एक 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 पॉइंट है एक पॉइंट है बिल्कुल ठीक है। आपने सच कहा जी मजा आया। जोड़े मैंने दोनों ही जो है ना आपने देखे हैं इसी तरीके से लगाए हैं, मादा थोड़ी हल्की की है। हाँ ये हैं ये भी सलारे सलारे जी बिल्कुल। उसका जेदी भाई ये मियां साहब वाले कबूतर है ना ये एक एज में आके ना फिर ठहर जाते हैं, ये उम्र के साथ गहरे होते रहते हैं। हाँ जी वो तो हर कबूतर जो किसी रंग किसी नस्ल से होगा वो अपने असल की तरफ जाएगा सारा जी। बहुत क्या बहुत मजा आया। अच्छा वैसे काशु भाई कुदरत बड़ा दिखाओ है आज ना अनुभव इधर कर लो ठीक है। मैं कोई ऐसा चैंपियन कबूतर नहीं देखा जिस क्वालिटी ना बिल्कुल, यानी कि मैं जरा शौक कर रहे हैं जी या करवा रहे हैं बहुत आला बर्ड का करवा ऐसे ही है जी बिल्कुल ऐसे। बाकी दोस्तों की मर्जी है खिलाफ राय अपनी जगह मौजूद है जी ठीक है ना। ये मतलब ये नहीं है कि असं मतलब लाजमी अपनी गल मुसलत करना है ठीक है ना जी। ये जो पहला वाला जोड़ा देखा है ये उसका बेटा है। अच्छा ये उड़ा उड़ रहा है जी नहीं अच्छा उन्होंने रोक लिया बचपन में उड़ा के फिर जोड़ों में। हाँ जी इधर कर दे हाँ बस ठीक है। हाँ जी ठीक है लो जी दोस्तों ये बगल देख लो जी कितने तक चढ़ा जे और पर फिर जे कंटिन्यू हुई कोई नहीं जरा मर्जी खोल लो। हाँ जी जी गल की है ए देखो जी अच्छा यार अपना काशु भाई जेडे सियाने लोग है देखो उन्होंने कैसे पर बनाए बिल्कुल हालांकि इस गल की समझ बहुत बाद लोगों लगी है लेकिन देखो सारे पर इन्हों का एक वंड है यानी कि आप समझ रहे ना इस गल सारी मेरा ख्याल है दोस्त भी समझ रहे हैं सारा समझ आती सारी गलों की। अभी इसने बच्चे नहीं पाले हैं अभी पहली मतलब हाँ बिल्कुल आंखें इनकी साफ हो जाएगी मजीद अभी भी साफ ही हैं नहीं नहीं और ज्यादा अच्छी हो जाएगी ना शाइन हो जाएगी
आला जी। जी दोस्तों काशफ अमीद, आतफ अमीद मियां नज़ीर पार्टी के सुपर प्लेयर्स, उन्होंने मैं उन्होंने छत तो लाइव हाँ जी। अज तुम दोस्तों ने कहा कि अपडेट भी किया कि अच्छा शौक करवाया जाएगा मियां नज़ीर ब्लड लाइन के हवाले ना, जो अज मैं तुम्हें इस सलाह टैडियों का शौक करवाया, यकीन तुम्हें मज़ा आया होगा। ये अपने असल रंग रूप के सारे है, बस इसे बस ए देख लो जी सर, जिदा कहती कि फिजीक जानवर की होनी चाहिए है, यह तुम टोटल नजर आएगा, पूरा रंग रूप भी नजर आएगा, ए गट तो लैके गर्दन तो लैके आखिरी दम तक हर चीज़ तुम साफ नजर आ रही है। क्या बात है, ठीक हो गया, बहुत शुक्रिया। ठीक है जी, ये जी इसकी माँ है, इसकी इसकी हाँ। अच्छा वैसे मियाँ साहब मरहूम जड़े ना वो कहते होते कि मादा बहुत अच्छी होनी चाहिए। हाँ जी बिल्कुल, इतना ही अच्छा। आप ये देखें ना, जो उन्होंने 40-50 साल पहले बात की, साइंस भी आज साबित कर रहा है। हाँ जी बिल्कुल जी बिल्कुल, जेनेटिकली नस्ल माँ से चलती है, माँ अच्छी होनी चाहिए। वो मियाँ साहब क्या कहते थे कि जमीन अच्छी होगी तो अच्छा बीज भी अच्छा काम, बीज भी अच्छा काम करेगा। बीज अच्छा, जमीन अच्छी नहीं होगी तो बीज अच्छा भी काम नहीं करेगा। ऐसे ही है, ऐसे ही ऐसे ही दोस्तों। सॉरी अज मैं कमेंट नहीं लै रहा, अज मैं चाहना कि पहला शौक भरपूर हो, बाद एड करा। अच्छा काश भाई खोलो पा रहे, नवी शह आई ना, चेंज आया थोड़ा जी, जी, जी हूं चेंज आज ए देख लो जी, हूं चेंज आई पर है ना, बिल्कुल ऐसे ही है। मतलब कोई तुसी बोलो तो ठीक है, नहीं ये देखें फिर वही बात है कि है तो यानी कि कबूतर ही है ना, तो कोई पिछाड़ भी मार जाता है, कोई उससे पिछाड़ पे भी चला जाता है जी, ठीक है। असल चीज ये होती है, जो देखने की चीज होती है कि जब इसके बच्चे निकलेंगे ना, फिर हमने देखना है कि जी हाँ जी आगे क्या आ रहा है। बिल्कुल ठीक, उसके मुताबिक फिर हम इस जोड़े को चेंज भी कर सकते हैं। ठीक हो गया, बिल्कुल ठीक हो गया, ठीक हो गया जी। आप भाई गोल्डन कबूतर है जी, भाई अच्छा जी, टैडियों तो बाद गोल्डन दिखांगा जी। एक तो पहला आतो भाई सलाम तक करिए ना जी, पहला जी आतो भाई नाल तो लीजिए, पता तो लगे ना नजर सामने की आया। आतो भाई सलाम वालेकुम जी, क्या जी अल्लाह का शुक्र है जी। आतो भाई, आतो भाई मैं तुहाडा जो आप स्टार्ट किया बैठे आके गल हो रही थी कि सारे शौक है, तुम क्या दो भावों तो ज्यादा जी, लेकिन ताड़ा शौक तो ज्यादा बनाने वाला है, प्रवाद प्रवाद ज्यादा, लेकिन बनाने वाला ताड़ा नहीं, ताड़ी तो जो ज्यादा एडी नहीं हैगी, एडी ज्यादा नहीं। यदि की वजह एक भाई दोनों इंट्रस्ट रखता है, बनाने का भी उड़ाने का भी, कले दया कर एक टाइम टूम का मसला आंदा या की गल होंगी? टाइम का नहीं है, कुदरती बात है, मुझे दिलचस्पी छोड़ो में नहीं है। यानी कि प्रवाह के सामने नजर आनी चाहिए बस, बस यही कुछ है। वैसे भी ज्यादा टाइम देते हैं तो वो जोड़ों में भी दिलचस्पी रखते हैं जी, ठीक है। वैसे तो शौक से इकट्ठे शुरू किया था जी, ठीक हो गया। कुदरती तौर पे दो भाइयों को है, दो को नहीं है। अच्छा ये कैसा लगता तुम्हें शौक, दूजे बहुत सारे मशागल आए ने ताड़ी, अपने भी काफी सारा कारोबारी सिलसिला भी है नाल, ये हमारे लिए एक प्लस पॉइंट है कि कारोबार भी अलहमदुल्ला यही है और शौक भी यही है। तो जो दोस्त हजरात हैं वो मुसलसल आने की और मुसलसल जीतने की जो वजह में से एक वजह जो बताते हैं वो यही है कि हमारा टाइम जो यहाँ टाइम जो हाँ बिल्कुल 24 घंटे में से मोस्टली गर्मियों में तो 16-18 घंटे यहीं गुजरता है माशाल्लाह। मतलब मैं 10 बजे ये किधर रहते हैं आप? यहाँ 10-11 बज जाते हैं मुझे रात को, जब हम शाम जाते हैं शाम 10-11 बज जाते हैं। ठीक हो गया, ले जी गोल्डन का शौक करेंगे जी, मियां नज़ीर ब्लड लाइन जी, तस्वीर वाले आतफ भाई जी, तस्वीर वाले जी, हाँ परों का, हाँ जी हाँ ये पानी का, हाँ बिल्कुल ये डिस्कस हो रही है जी, ये भी देख रहा हूँ, मैं ये भी देख रहा हूँ सारा, ठीक है ना। बहुत बड़ा सेटबैक है हमारी तरफ जो है ना, बस उड़ने वाले कबूतरों को भी जी जी यही फॉल्ट आता है।
उसमें जब परवाजें लेते हैं तो मसला बनता है। बिल्कुल जी, हम बहुत कोशिश करते हैं कि यहाँ पर पटाई से पहले कुछ करके कभी इनके पर जो है वो ना खराब हो, तो लेकिन इन पर इतनी तवज्जो नहीं होती इनके पर। हाँ जी मैं देख रहा हूँ, ये आखिरी जो नवा पर जो है ना, हाँ जी उसमें ये खराब हो गया है। हाँ जी ये देखे एक से दसवां जी, ये देखे ये खराब हो गया, खराब हुआ। इतना अच्छा कबूतर है। हाँ जी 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 आता भाई, इनकी प्रोग्रेस कैसी है आपके पास? इनकी अब इस जोड़े की तो ये तो काशी भाई बताएंगे। अच्छा कौन सा है? हाँ बात तो इसी पे हो रही थी। जी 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 बेहतरीन है माशाल्लाह, बहुत अच्छा है। ये नर देख रहे हैं हम जी, सिर वाला गोल्डन है तो लाजमी इसके बच्चे आगे आएंगे। यकीन है बिल्कुल है ना इसका। मैं जी काशी भाई, ये जो आ जाए उधर सामने आ जाए। हाँ जी, जोड़े की मादी का शोकर सही है, क्या बात है। अच्छा ये गल तो सच्ची गल होगी ना कि काशिफ भाई तुम माध्यम बड़ा तवज्जो रख रहे हैं जी, दसवीं जरूरत नहीं पैनी। आह स्वाद आ गया जी, मजा आ गया जी, माशाल्लाह माशाल्लाह, क्या बात है जी। सुमन भाई क्या बात है, तस्वीर वाला जोड़ा लगाया। हाँ जी, तो ज्यादातर इसके बच्चे मैं ब्रीडिंग के लिए रोक लेता हूँ। ये देखें बाकी वो जो आप बात कर रहे थे आतिफ से, तो हमारे लिए तो कुछ भी नहीं, हमें तो बनी बनाई मिल जाती थी, सारे उस्ताद की तरफ से आए हुए, हमने कोई इतनी बहुत ज्यादा मेहनत नहीं की। वो कंटिन्यू हो रहा है सारा, ठीक है। अच्छा ये मेरे फेवरेट कबूतर आए हैं जी। हाँ जी जी ठीक है, आगे बने हैं ये आप बगल वगैरह हर चीज ये जरा दोस्त। हाँ जी ये मेरे पसंदीदा बगल, और ये साइज जो है ना ये मेरे पसंदीदा। अच्छा काशिफ भाई, इन्हों के ना उन्होंने कबूतरों के पर च फर्क आया है ना? हाँ जी, इन्हों के पर होर ने जिदा डाकुआ के या गोल्डन के जो पर अं देखते पे हैं, इन्हों का इन्होंने पर फर्क है। तो ये प्रोग्रेस के हवाले परवाजा के हवाले ज़्यादा ये टिकते हैं कि ज़्यादा वो टिकते हैं? वो बात यह है कि जिस हिसाब से वो जोड़े लगाए हुए हैं ना जी, तो उन पे बच्चे उड़ा के तो फिर किसी दूसरे भाई को कबूतरबाज बनाने वाली बात है। ज़ाहिर है अच्छा बच्चा गिर भी जाता है, कोई रात रह जाता है, कोई हबी नबी हो जाती है। तो सही। वो जो आपको तीन जोड़ों को मैंने शो करा, वो तो मैं मकसद है कि मेरे पिछले 10-12 साल से पेटेंट जोड़े हैं, तो मैं काटता रहता हूँ उनके बच्चे आगे ब्रीडिंग आगे नहीं करते, ठीक है ना। रख लेते इसको, इसके बच्चे जो हैं हम उड़ा भी लेते हैं, बिल्कुल एक यानी कि डब वाला कबूतर है, उसमें हिनो क्रॉस है। हाँ जी हिनो ब्रीड, ये बिल्कुल चीनी ऐसे ही, अगर इसकी आंखें साफ होती तो ये टैडी होता, ये टैडी वो भी वो देखेंगे। हाँ जी बिल्कुल, और बड़ा रिकॉर्ड है इनका हिनो का जी, मुल्तान में भी अल्हम्दुलिल्लाह अच्छी परवाजें हैं इसकी। बहुत अच्छा जी माशाल्लाह, ये भी इन्हां दे विचों ही ने अपना काशिफ भाई ए डब वाले हैं जो ही? ये प्योर डब वाली है, डब वाली प्योर डब वाले स्लेटी जी, जो कसूरी कबूतर जो होगा जी वो निकालेगा लास्ट में। ये साहब कहते थे कि बड़ी बात है जी ज्यादा निकल देने हैं, बैक थ्रू किया ना जी। हाँ जालीदार खाने हो गया ने लाल की है, पर तो तेज ही है सर। अच्छा ये काशिफ भाई एक मेरा ख्याल जो तुम उड़ाते हो गए फौरन छत समान पा लेते होंगे ये सब कबूतरों में। हाँ जी हाँ जी हाँ जी हाँ जी, ये यानी बहुत गहराई में जाके उड़ने वाले बिल्कुल ऐसे, ये कुंदा है उनका बता रहा है, और थकते बैठते बड़े आराम से होंगे, आराम से है ना जी, थकते नहीं है ना। इसी नस्ल में से मैं आपको ठीक शो करवाता हूँ जी, ठीक ये सिर्फ कासमी है, ये असल रंग जो डब वालों का इनका ये।
अच्छा, इसमें डब वालों में आंखें बाज का गहरी आती हैं जी हाँ। कुछ कम गहरी होती हैं, यानी कि इसमें कौन सा कलर ज्यादा करीब है डब वालों के? असल कलर तो ये है ना, बिल्कुल जो ओरिजिनल आंखें भी और आंखें भी बिल्कुल, ये बिल्कुल मैं आपको ओरिजिनल दिखा रहा हूँ। ये देखिए कि चोन से लेके जिस्म और आंख हर चीज जो है पीली पलक हो बारीक हो, वो अभी बात हो रही थी ना बारीक लफ्ज, जो बारीक है बारीक लफ्ज के अंदर पूरी कबूतरबाजी है जी, पूरी कबूतरबाजी। ये कुंदा जो है ना जी तिल्ली, ये बारीक हो हाँ जी, ये चोंच बारीक हो बारीक हो, इधर से जो हड्डी है ये बारीक हो, ये पंजे जो है ये बारीक हो बारीक हो, तो सारा बस लफ्ज। अच्छा ये गर्दन बारीक हो, ये तो सबसे ज्यादा, ये गर्दन जो है ना जी ये सबसे ज्यादा जरूरी है। तो ये जो लफ्ज बारीक है ना, तो इसके अंदर सारी कबूतरबाजी है जी। शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया। लेकिन जिस बंदे ने ये बात की है ना, वो भी बहुत बड़ा है माशाल्लाह, लाजमी बात है, बहुत समझदार है। मैंने कहा यार को गिफ्ट कर दे, उसने कहा ये है तेरे लिए, कहा ये कमाल है, सब कुछ बारीक हो है, कमाल है। ये इसका असल रंग है माशाल्लाह। अच्छा ये जो शेड नजर आ रहा है हाँ, हाँ। ये तो आना ये, चाहिए हाँ, जब तक ये नहीं आएगा हाँ, हाँ, तो परवाजे नहीं होगा नहीं होगी। इसके अंदर जो हम ना ग्रीनिश शेड को पसंद करते हैं, वैसे उस्ताद लोगों ने जामन ज्यादा पसंद किया, जितना जामन नजर आ रहा है, जामन तो लाल, ये जामन तो है ना हाँ, जामन है सारा, लेकिन साथ इसके ग्रीन है, ब्लैकिश ना हो, ब्लैक भी ग्रीन आए, ब्लैकिश ना नजर आ रहे दोनों, बिल्कुल ठीक है। और इसका जो टोपी टॉप जो है ना, उसमें भी सुर्खी है, सुर्खी भी है और थोड़ा सुरमई पाना है, सुरमई हाँ बिल्कुल ऐसे ही ऐसी है, ये शेड वही दे रहा है सारा। शुक्रिया जी, ये लो ना जी। दोस्तों थोड़े कमेंटा का मैं अच कोई जवाब नहीं दे रहा जी, नाराज ना जो इंशाल्लाह सिलसिला चलता रहेगा जी ताड़ा जी। जी हूं जी चीनों से बात निकली है, जो आपने कहा था ना ये चीन टैडी का, टैडी हाँ जी बिल्कुल जी सही हो गया। अच्छा देखो ना हूं जो देखा जाए तो एक रंग रूप उ तरह का लगता है, लेकिन जड़े अखा सारा कुछ चेंज हो गया है जी हाँ। उनके पीछे जो जो चीने है ना लाल आंख के, वो डब वालों से बने हैं, और इनके पीछे ये टैडी कबूतर है, ये टैडी से बने हैं आंखें। अच्छा यार काशिप भाई एक बात तो बताएं, डब वाले बहुत अच्छे हैं जी, मिस्से बहुत अच्छे हैं, लेकिन ये जो आंखें हैं, ये आंखें सबसे ज्यादा कारगर आंखें कौन सी हैं आपकी बाजियों में? यही है, तो ये तो फिर अच्छा हुआ ना कि लाल आंखें तो ये सारा काम नहीं कर। देखे ना जो मियाँ साहब के पास लाल आंख के जो कबूतर थे तो वो बेलगाम थे, तो उन्होंने 30-35 साल पहले उनको जितने भी लाल आंख के मियाँ साहब के कबूतर हैं उनमें टैडी का मेल है, वो डब वाले हैं या वो गोल्डन है, वो कोई भी कबूतर है, इसलिए तो आंखें साफ निकलती हैं। शुक्रिया हाँ जी। दोस्तों चैंपियन छत बुखारी बरादरान के हवाले ना, जो मेरे दोस्त बरादरान होने मैं लफ अदा कर सकता जी, जी मुल्तान की चैंपियन छत है, मैं तुम्हें स्टॉक करवा रहा जी इस टाइम जी, और बहुत अच्छे मियाँ नज़ीर साहब की ब्लड लाइन के जिन्हें बर्ड तुम दिखाए ने, ये अपनी असल रंग रूप असल शक्लों च उन्हों अखा हर चीज जी एक्यूरेसी है, तुम देखो बारीक की बात हो रही थी, पलके रह गई थी, पलक भी बारीक ऐसे ही है ना। अच्छा काजी भाई जो ना मेरे दोस्त से गल की थी ना, इतने क्या कर दिया जी दोबारा कर दे, माशाल्लाह क्या बात है। अच्छा काजी भाई वो कह रहा है कि चले दोस्तों के साथ थोड़े गपशप भी हो जाएगी। काजी भाई काशिप भाई एक चीज है, मैं वो दो चार कबूतर ले भी देख रहे जो बहुत अड्डे उड्डे हुए हाँ चैंपियन हाँ जी, वो मुल्तान सुल्तान का चैंपियन हाँ बिल्कुल हाँ जी, वो देखना जी ये कड़े कबूतर ने जी चीने कबूतर। अच्छा चीने आ गए जी, अच्छा अच्छा ठीक हो गया ठीक हो गया, थोड़ा घट चीना ना मैं वही आ गया ना, है तो डब वाले ना, कोई गहरा बन जाता कोई फीका बन जाता क्या बात। तो अब वो साइंस आपको दिखाते हैं, चले एक ब्लड को आगे से वो खराब भी ना हो हर तरीके से निकले हाँ जी ठीक हो गया, आगे इसकी मादी का भी शोक कराते, देखे पल्ला देखे इसका
अच्छा ए, अपना काशिफ भाई इन्हें सारी चीजा तो हट के अजी असि असि मोद थोड़ा चेंज कर दिए मेरा दिल करता कि भारत है पंजे ते ये वो इन्हू छ ठीक है ना जी एक कबूतर लिया होगा कि ना अभी थोड़े होर मादी गल कर लेते इसकी जोड़ा लगाने की वजह यह है कि वो रंग से ना फिर यानी चीने फिर गहरे हो जाए आगे देख रहे हैं ना यानी कि अपना रंग रूप वो बरकरार रखे ज्यादा डब वाली मादी लगा दी है अच्छा बहुत तेज पर जी हाँ अच्छा चले जी इधर ही रखते हैं इसी पे थोड़ी सी बात करें जी क्या कहेंगे जी इस पट्टी पे ये जितनी जाहिर है बड़ी होगी जी बारीक की तो बात हो गई ना यानी पैदाइश कहाँ से करेंगे कैसे करेंगे पट्टी इस जोड़ से करेंगे ये जो इसका ये ज्वाइंट है एक जोड़ ये है और एक जोड़ ये है अच्छा जितना बड़ा होगा पर उतना लंबा खुल जाएगा उतना ज्यादा खुल जाएगा यानी कि उसको आसानी हो जाएगी कम पर मारेगा और ज्यादा उड़ेगा ठीक है जी अच्छा इसका डिस्टेंस ज्यादा से ज्यादा कितना देखा है आपने इसी पट्टी का इसकी चौड़ाई कितनी देखी आपने ये जो अभी इसका जो नरगे है वो उसका पल्ला आपने देखा जो पहला चीना नर आया था तो ये पल्ला भी बड़ा हो जाएगा ये एक मैक्सिमम मकसद है कि जो इसका नरगे है उसको कह सकते हैं कि आप ठीक अच्छी चौड़ाई का ठीक है अच्छा काशिफ भाई एक थोड़ी सी मैं इसमें बात ऐड करता हूँ मैं अक्सर ऐसा करता हूँ अच्छा क्या बात अच्छा भाई मैं इसको जब ये रखता हूँ ना अंगूठा इसको इसके रख के तो मुझे अंदाजा होता है कि ये कहाँ से कहाँ तक है ठीक है ना हाँ बिल्कुल अच्छा, अब वो बात है ना कि हर बंदे के अंगूठे का साइज भी यानी हाथों में ना सेंसर लगे हुए होते हैं आपने अपने जमाना होता है खुद आपने क्या चेक करना है हाँ जी जहनी तौर पर उसमें तैयार होता हूँ ना मैं दूसरे को तो काम करना पड़ेगा ना हाँ बिल्कुल ऐसे ही ऐसे ही ऐसे ही अब ये जो है ये छटो वाला कबूतर है बड़ा अच्छा ये छटो वाले ऐसे नहीं होते अच्छा अच्छा नहीं होते अच्छा मैंने नहीं देखे नहीं ये आप कह रहे छठे वाले ये ठीक हो गए ये जी नई बात है जी ये छठो वाला है हालांकि वो जोर से मैंने देखे हैं ज्यादा छठो वाले देखे ना छठो वाला का नाम छठो वाला क्यों पड़ा था उनके ऊपर जिसे हम कहते हैं ना छापदार छापे तो वो छठे ऊपर आ गए तो वो छठो वाले बने है ना कहते वो जो से कांटों वाले उसमें ये निकलते हैं ऐसे कहते हैं वो छठों वाले वो बाकी ये शिनाख्त के लिए है असल जो पीछे कबूतर है वो सिर्फ गोल्डन ही है इस तस्वीर वालों को भी गोल्डन कहा गया कमाद वाले भी गोल्डन स्कूल वाले भी गोल्डन डाकू भी गोल्डन सब कलर तो हल करके चेंज जैसे एक मेरे पास अगर 10 गोल्डन जोड़े हैं तो उनकी पहचान के लिए कोई ना कोई नाम दे दिया जाता है तो ये सिर्फ वो नाम है वैसे बेसिकली ये कबूतर गोल्डन ही है प्योर गोल्डन कबूतर अच्छा ये बड़ी डिबेट हुई है जी ये अंदर को मैं कहता हूँ ये बाहर को होना चाहिए ये दसवां कुंदा मैं कहता हूँ होना चाहिए बाहर को या कम से कम स्ट्रेट हो बाकी नौवां दसवां थोड़ा तो ठीक है ऐसे ही है मैं बहुत शुक्रिया हाँ मैं ले रहा हूँ जी मैं ले रहा हूँ जी बहुत शुक्रिया काशिफ भाई अब देखिए ये भी गोल्डन कबूतर है जी ठीक इसके ऊपर कोई छापे नहीं है कोई नहीं है बिल्कुल ये छठे ऐसे छठे वाले होते हैं जी ये कमाल है लेकिन मैं फिर यहीं पे वो मियां साहब की बात करूंगा ना कि वो जो गहरा कबूतर है उससे फीके निकल आएंगे इस फीके से गहरा नहीं निकलेंगे ठीक है लेकिन मजा आ गया सर ये मजा आ गया मियां नज़ीर की ब्लड लाइन कलेक्शन आपके पास माशाल्लाह बहुत आजाद है और बहुत अच्छी है माशाल्लाह अरे 47 नंबर जोड़े की मादी लाना अच्छा काशिफ भाई ये शौक थोड़ा सा दोस्तों को जाना मैं दोबारा करवाता हूँ अब जो एक लाल आंख होती है ना वो अंधी होती है उसके अंदर ये लाल वो नहीं है ये सिर्फ कलेजी बना है इसके अंदर है ना बहुत वापसी है अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी वफादारी बहुत ये तो इसके रिंग बता रहे हैं जी इसकी आंख बता रही है कि इसमें वापसियां कंफर्म है बाकी जो मालिक चाहे बस बिल्कुल ठीक है इसी ब्लड लाइन पे आपको एक मादा का शौक करवाता ठीक होगा लेकिन वो काशिफ भाई मैं चाहता हूँ को दो चार कबूतर वो वाले जो सीजन के वो सीजन वाले हाँ उनका भी शौक है ले जी जी भाई ये भी प्योर गोल्डन माला है जी ठीक होगा ये मैं महीना सवा महीना डेढ़ महीना पहले गया था अजीम भाई से भी लाया
माशाल्लाह अजीम भाई के पास बड़ी कलेक्शन है माशाल्लाह जबरदस्त अभी पाल रही है जी बड़े शौक से दी उन्होंने क्या बात है। ओ ये देखिए इसका इसका ठीक हो गया हाँ जी मजा आ रहा है ना मजा है माशाल्लाह क्या बात है जी अच्छा ये गोल्डन कबूतरों में से बना हुआ कबूतर है ये आतिफ आपको शौक करा रहा है शाका कबूतर है ये अब परवाजी दिखा रहे हैं सीजन वाले परवाजी जो मुल्तान का जो टाइटल जो मतलब बहादुर कबूतर जिसने जीता है जीता है जी वो कबूतर दिखा रहे हैं गोल किया हुआ है आपने ठीक है ना लेकिन पता तो चलता ही है ना क्या है इसमें ले जी मुल्तान सुल्तान 2022 सीजन का बहादुर कबूतर है जेठ बहादुर जेठ बहादुर बिल्कुल सुखा क्या बहादुर होगा में तो हाँ अच्छा हाँ ये जेठ बहादुर है लेकिन इसमें अपना आतिफ भाई पर खराब हो गया बेचारे का एक है ना लगता है ना ये कंप्लेन जो है ना मसला है जी क्या परवाह नहीं है जी आतिफ भाई इसकी इसकी हमारी छत पे तो जब भी मतलब ये आया तो उसके बाद कबूतर नहीं आया एक बात अच्छा। हमारे छत पे जब ये बैठ गया ना बेशक वो 12 बजे बैठे 4 बजे बैठे सुबह 10 बजे बैठ गए कबूतर नहीं आता था। मुल्तान में इस दफा गर्मी ये मुल्तान में ही गर्मी ज्यादा 50 प्लस रही है 47-48 में दो वनडे उड़े हैं दोनों हम 2:30 बजे बैठ के मुल्तान चैंपियन रहा है और ये दोनों ये इसी के बैठने पे हम जीते हैं और उसके बाद कबूतर नहीं आए क्या बात बहादुर कबूतर मुल्तान जी रोजा का ये 3 रोजा का बहादुर है 5 रोजा में इसने कहीं मतलब बहादुर कबूतर 2 से 3 दिन ये बहादुर बना ढाई पौने तीन 3.25 इसकी ये पट्टी थी अच्छा अपना काश भाई जरा अभी बर्ड जरा देखते पे है ना आतिफ भाई दिखा रहे हैं दिखाना आतिफ भाई दोबारा फिर अखा बाज देखते हैं एक तो ये जरा ना एक मेलदार कोई सिलसिला चलाया अखा हर चीज चेंज हो गई ठीक है ना एक तो थोड़ा एक तो थोड़ी रोशनी पानी है दूजा ये है कि ये पर सारे चौड़ाई बद गई अच्छा जी मैं अब आपको बताता हूँ इसके इसमें ना हमने रोजे कबूतर है मियां साहब वाले उसका पर डाला है एक तो ये देखो कलर इसका चेंज हो गया आंखें भी चेंज हो गई आंखें ये बात है कि ये एक साल का कबूतर है अभी हाँ जी फिर ये परवाज में पड़ा हुआ है बहुत गहराई करता है जदी भाई जो इसकी खासियत है ना लंबा उड़ने की गहराई बहुत करता है और खुलने के बाद मुश्किल से 20 मिनट 18-15 सियाने कबूतर होते हैं जी ऐसे कबूतर तो बहुत कम होते हैं दोस्तों चैंपियन कबूतर का शौक किया जी इस सीजन का जोड़ा जेठ था 2022 का बहादुर कबूतर जोड़ा मुल्तान के 2:45 शाम तक इसकी परवाह दें अगर थोड़ी सी नमी आ जाए तो फिर रात रह जाए ठीक है ठीक लेकिन ये टेम्परेचर 46-47 के 2 वनडे इसने जीते हैं 2 इतवार दोनों में ये एंड में बैठे और इसी के बैठने पे हम विन हुए क्या बात है जी माशाल्लाह प्योर डब वाला कबूतर है जो हम परवाज में डाले अच्छा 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 इनकी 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 खूबसूरती खुद ही बयान करते हैं ये मैं बता रहा हूँ ना और इसको अगर आप खुद हाथ में पकड़ के देखेंगे ना तो फिर आपको थोड़ा सा मजीद क्या बात है जी माशाल्लाह दिखाया मैं देखता हूँ कबूतर जी मैं कबूतर देखा जी हाँ मैं कबूतर खुद देखा जी मैं शौक कर रहा था जी काशिफ भाई जी शौक मेन ला के शौक हूँ मैं करा तो काशिफ भाई मैं लैन के जी ए कबूतर मैं बड़ा पसंद है असल में पकड़ के जो फीलिंग आती है ना जी वो पहला हो ही नहीं सका लिया लो जी मैं ना पूरा ना कुंदा दिखाना जी देखो चढ़ा देखो रहा जी ठीक है जी और पर्दा की चौड़ाई देखो जी इसे तरह ही ये हाँ जी बिल्कुल हाँ जी बिल्कुल जिदा अपने मियाँ साहब फैसलाबाद वाले साढ़े पुरी साहब कहते हैं कि हाकी पर हाँ। या मतलब अस इन्होंने छोटे भी कहने जी लेकिन ना काश भाई आ देखो इस कबूतर की गर्दन देखो कितनी बारीक है जी बिल्कुल ठीक है जी ये पंजे भी देखो खुश्क और बरीक रंगीन है ठीक है जी एक साल है ये अभी यानी कि दूसरे साल में लगे हैं हाँ जी और फिर तुसी एक चीज आ देखो जी एरा तुसी आ फुल व्यू जो देख रहे हो ना इदा आ देखो ऊपर तो लैके नीचे तक ये आ लो जी आ देखो जी टोटल सारा तुहानू अगो पिछों तुहानू बोतल नजर आएगी बिल्कुल जिदा बोतल का मुंह हुंदा है तो अगले बनो तुसी देखो जिदा नीचे पैंदा रहा हुंदा है किन्ना चौड़ा ज्यादा है और सब तो वड्डी गल जिहड़ी अच्छी जिहड़ी बात ये है
कि इन्हों की पर चुड़ाई जी इन्हों फर जी है वह बहुत जबरदस्त है। बगल देखे हाँ जी बगल तो वैसी बहुत बड़ी है ना का शौक मैं ये आ गया जी सारा छे देखें और करीब इधर मैं एक चीज़ और आपको थोड़ा सा बताऊंगा कि आपने जितने गोल्डन या कोई भी चौंचों की तरफ तो जो कराऊंगा कि ये काली चौंचों के हैं। हाँ जी ये पक्की हैं जिसको बोलते हैं पक्की चूंच वाले हैं जी जी और ये मजबूत कुदरत मजबूत मजबूत बहुत ज़्यादा माशाल्लाह ओए होए ला जी दोस्तों बड़ा स्वाद आया जी माशाल्लाह क्या बात है कुछ रंगीन बनी। अच्छा दोस्तों एक ना मैं एक चीज़ दोस्तों नो एक और दावा शायद अज फिर दोस्तों इंजॉय कर जी मेरा लाल दिखा ठीक है। वैसे अपना जरा काश भाई है तो मैं ज़्यादा लंबिया भी दिखी हैं ठीक है ना ये मैं ज़्यादा और जो हमारे मुनीब रहा था ना आपके दोस्तों में ठीक है ना जी वो कहते हैं यार ये ऐसे ही होना चाहिए लेकिन मैं इसको मानता नहीं हूँ ये कैसे भी कर लें बिल्कुल ऐसे ही है जी आत भाई ये देखें सर एक और मैं अपना फेवरेट आत भाई लगता है ये भी सीजन वाला ही है नहीं हुँ? ये पटाया ये अगस्त के बच्चों में हमने तीन रोजा टूर्नामेंट उड़ा था और पहली पोजीशन थी हमारी उसमें ये उड़ा था तो वो आपको दिखा रहे हैं अब इंशाल्लाह ये जेट के लिए तैयार है नोनो गली गई देखें जी इसी साल का एक साल का बच्चा है छह गली का था जब ये अगस्त में हमने ये तीन रोजा बेबी पिजन टूर्नामेंट था उसमें ही पहली पोजीशन थी हमारी ये उसमें उड़ा था मोर लग के तीनों फड़के अच्छी एक एक ही टाइम था जिसकी खासियत है ना टाइम नहीं छोड़ा क्या बात है कंटिन्यू हुई है एक ही टाइम यानी कि एक दो मिनट बढ़ सकता है कम आधा घंटा ऊपर आधा घंटा नीचे वेरी गुड टाइम नहीं छोड़ा नहीं टाइम क्या बात है माशाल्लाह ये इसकी खासियत इसके ये भी प्योर कबूतर है जो चीनी आपको दिखाया हाँ जी हाँ जी हाँ इसमें डब डब वाले ज्यादा जी जी इसलिए आंखें ज्यादा सुर गया जी मुर्तजा आशिक भाई वेलकम होगा जी अतीक खान जी वेलकम होगा जी अनाम भाई बहुत शुक्रिया जी इकबाल भाई वेलकम जी जनाब पाक पिजन क्लब जी वेलकम जी बहू हमजे साहब वेलकम होगा जी दोस्तों मैं अज ना काफ़ी मसरूफ है इस हवाले नाल जी तो मैं दोस्तों का जिक्र नहीं करता अश्ताश शादा कसाई अब जोड़ा भाई जी ग्रेट मैन जी माशाल्लाह जी ताड़ा बहुत शुक्रिया ग्रेट तुसी आप हो जी जे काशफ भाई ग्रेट है तो जी दोस्त कह रहे जी कि ग्रेट बैन जी हाँ जी मोहब्बत आ जाओ उन्होंने जान जी काशफ भाई इससे बने जी सारे चीने वही गल होगी ना फिर अप्लाई तो वही होएगा ना सारा ठीक हो गया हाँ ठीक है जी देखो ना गोश्त बिल्कुल है ही नहीं है जी मुलायम है रेशम फिर ना मेरा हाथों च निकलता जाता है कबूतर एडे शानदार कबूतर माशाल्लाह ओ वाह जी वाह क्या बात है माशाल्लाह क्या बात आला जी माशाल्लाह हाँ जी आपका वो जो मुनीब वो बड़ा पसंद करता है ये कह रहे जी मुनीब राहत वाले जी अच्छा हो गया जी माशाल्लाह ठीक है जी जी बड़ा माशाल्लाह जी आतो भाई बड़ा टाइम जी नहीं सर आपकी बड़ी आपकी बहुत मोहब्बत लोग जिस तरह रखते हैं आपने मुख्तसर है थोड़े हैं थोड़े हैं आत भाई को दिखाएंगे अभी आत भाई दिखाना एक ठीक है अभी एक बर्ड देखेंगे उसके बाद ये देखें जी मुल्तान का ये शौक भी कर लेंगे ये टुकड़ी वाले भी ये देखें जी जबरदस्त है जी क्या बात है जी इनका एक अलग ही टेस्ट है ये दिखाएं इस टाइम जब मेरे कबूतर शाम में या सुबह उतर रहे होते हैं ना हाँ तो ये बड़ी डिफिकल्टी होती है ठीक है अच्छा ठीक है ये देखे जी दोस्तों नीचे रखे हुए इन्होंने ग्राउंड फ्लोर पे जी और दोस्त ये टुकड़ी वाले ये उड़ा रहे हैं जी कैसे हैं जी ठीक है
क्या बात है जी यादव भाई, इधर आओ नाले से इधर छाड़ दे। हां जी, जो आपको दिखा था तस्वीर वाला बड़ा कबूतर। हां जी, हां जी, ये उसका कबूतर है। 4 साल हर अस्सू हर गेट मोर लगते उड़ता है, हर अस्सू हर गेट 4 साल से मुसलसल। हुई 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 यार, ये तो नहीं, नहीं। एक मिनट यार, ये तो इसमें चीज ही और आ गई है। काशिप भाई ये तो कबूतर ही हो। एक मिनट इस पे बात करेंगे यार। तौबा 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 तौबा, अल्लाह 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 अल्लाह। काशिप भाई यार ये तो किसी कबूतर में भी नहीं है, जितने भी आपने कबूतर खाए यार। एक मिनट जी ठहरे जी, छोड़े वो छोड़े परों को, परों में क्या रखा हुआ है। काशिप भाई इधर आओ ना, इदा ना करो मेरी जान, आ कबूतर से गल करो मेरे नाल जी। आ तो कबूतर मैं बड़ी देर बाद देखा जी। काशिप भाई देखो जी, मोरा देखो जी, मोरा असल चीज मोरा जी। की कंबी है चौंजे दा ते मोरे दा की कंबी। ओए तौबा तौबा, इसमें काट ही नहीं है ऐसे, बिल्कुल तौबा। कभी रात नहीं रहा। जेठ में 2 घंटे कम हो जाएगा तो अस्सू में शाम पक्की। और दूसरी बात ये है जी कि जितना इस पे वजन डालो उतना बर्दाश्त करता है, जितना कर लेगा। ये तो जीने से कबूतर ही अलग है। ये अभी भी देखें मोरे भरी पड़ी हैं, ये देखें मोरे, ये अस्सू की मोरे हैं भरी पड़ी हैं पूरे बगंदो। इसको कहते हैं 10 के 10 उड़ने वाला है, सारे पर उड़ने वाले हैं इसके, एक भी मिस नहीं होने वाला नहीं है इसमें। माशाल्लाह बगल से लेकर, हाँ बिल्कुल। और इसमें एक और बात जो सबसे मुनफरद, ये जैसे ये थोड़ा सा ऊंचा हो फिर नीचे जाए, जैसे कुप होता है, कुप बोलते हैं उसको। ये आसमान करता है खुलने के बाद, ये जब खींचेंगे तो ऊपर ऊपर जा रहा है। ठीक है, अच्छा तुम जी चाहिए ये तो खा रहे, ये तो कोई प्रॉब्लम नहीं, मसाला और कोई नहीं निकले इसके, ये निकल आया था। क्या बात, ये छोड़े तो भाई आज साथ ही मेरे आए इधर। काशिप भाई यदि भाई बहुत शुक्रिया, बड़ा मजा आया शौक का जी। और ये कबूतर जो आपका आखिर पे आया जी, कुछ दोस्तों के लिए प्यारा सा पैगाम जी, मुल्तान के लिए नहीं, स्पेशल नहीं, पूरी कम्युनिटी के लिए। जैसे ये पूरा कबूतर हमने कहा, हाँ भाई कोई मौसम हो कोई शहर हो, कबूतर में वापसी सबसे पहली है, यानी उसके अंदर ना वफा ज्यादा होनी चाहिए। वो 2 घंटे कम उड़ लेकिन घर आए, क्या बात, आपकी हिडकी कबूतरबाजी है या कुछ भी है। और कबूतर वो कि जिसको थोड़ा सा आप खेल पानी करें, उससे जितना वजन डाले वो उसे बर्दाश्त कर ले। सही है, सही। तो ये खास तौर पे ये वो कबूतर था कि इसको जितना ज्यादा वजन डाला है ना, वन मैन आर्मी, ये हकीकत है, वन मैन आर्मी। 4 साल हर मैंने मुद्दतों बाद ये बर्ड देखा है जी। एक छतों पे बेशमार जाता हूँ लेकिन मैंने ऐसा बर्ड बहुत देर बाद देखा है, ऐसा देखा। हाँ मैंने तो वही कहा, वन मैन आर्मी बैठा था। हाँ जी, 3 रोज़ा दोस्तों, जिन्हें दोस्तों ने वॉच किया उन्होंने बहुत शुक्रिया। मैं दोस्तों ने कमेंट नहीं कर सकया, जिन्होंने सलाम किया, जिन्होंने कोई कमेंट किया, बहुत शुक्रिया जी। लो जी अपना।